वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान ने कहा है कि वफाकी हुकूमत ने अदालती फैसले को रद्दी की टोकरी में फेंका, वज़ीर आज़म को तौहीन अदालत में डाल दिया तो इसका मतलब काबीना भी शामिल हो गई। शफी जान ने कहा कि अताउल्लाह ताला ने मामले को जिस तरह से बयान किया ये तौहीन अदालत हुई, तौहीन अदालत की दरख्वास्त फाइनल कर दी गई है, नंबर भी लग गया है। वज़ीर आज़म तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए तो काबीना खुद ब खुद फारिग हो जाएगी। हम किसी के साथ नहीं, कोई रियायत नहीं करेंगे, हर वक्त आइनी रास्ता इख्तियार करेंगे जिससे हुकूमत को गिरा सकें। तहरीक अदम एतमाद की तजवीज़ आई है, पीपल्स पार्टी से भी बात करेंगे। तहरीक अदम एतमाद पीपल्स पार्टी के बगैर मुमकिन नहीं।